Binary search is an algorithm which provides the search from an array in such a way that the array is sorted. So we have got this pseudocode of binary search in front of you, which assumes that the array should be sorted, and once we have got a sorted array, hum us array mein se values ko search kar sakte hain. Hum agar is pseudocode ko convert karna chahte hain hamare C++ ke program mein, the easiest way is to copy this pseudocode and just paste it into a Visual Studio प्रोजेक्ट दैट आई एम गोइंग टू क्रिएट राइट नाउ. डेस्कटॉप के ऊपर बाइनरी सर्च के नाम का एक प्रोजेक्ट बनेगा अभी. उसमें हमें सिर्फ और सिर्फ एक सोर्स फाइल रिक्वायर्ड है, एंड यूजिंग दैट सोर्स फाइल वी विल सिंपली कॉपी दिस सूडो कोड एंड पेस्ट इट इन दिस पर्टिकुलर सोर्स फाइल. सो लेट मी इंक्लूड आईओ स्ट्रीम एंड लेट्स राइट द मेन प्रोग्राम. इन दिस मेन प्रोग्राम आई एम सिंपली गोइंग टू कॉपी एंड पेस्ट द सूडो कोड दैट वॉज गिवन इन द फाइल दैट यू जस्ट सॉ. Now we need to make sure कि यहाँ पे जितने भी variables हमने use किए हैं वो सारे के सारे variables declared हैं, और हमें यहाँ पे जितने भी if और else और loops हैं उनको C++ के syntax में convert करना है. So the very first thing that I see over here is कि low और high हमारे पास ऐसे variables हैं जो कि declared नहीं है. I have declared them. We also have got this variable n. I don't know what this is used for. So this while loop, which starts at line number 7, is ending at line number 16 over here. हमें यहाँ पे एक नया स्कोप डिफाइन करना है, और वो स्कोप स्टार्ट होगा लाइन नंबर 8 से एंड इट वुड एंड एट लाइन नंबर 17. हमें अब यहाँ पे एक वेरिएबल नजर आ रहा है मिड का. वी हैव टू डिक्लेयर दिस वेरिएबल एज वेल. लेट्स डिक्लेयर दिस वेरिएबल एंड लेट्स एड अ वैल्यू 0 ओवर हियर. हमारे पास यहाँ पे अब एक इफ स्टेटमेंट नजर आ रही है. लेट्स चेंज दैट एज वेल. We have got this value. I don't know what this value is. हमारे पास ये function जो है वो एक value returning function था, but I am working in the same main file, इसलिए मुझे यहाँ पे return mid करवाने की बजाय cout mid करवाना है. Let's add an end L over here as well. Let's change this else if. Let's change this else as well. तो आप ये देख रहे होंगे कि हमारे program में errors जो है वो कम होते जा रहे हैं. Simply delete this line number 17 from here. So line number 16 पे आप यहाँ पे देख रहे हैं कि there is a minus sign over here जो कि properly copied नहीं है. I want to change this sign as well. Now we are only left with three variables which are undeclared, और तीन जगह पे हमें errors नजर आ रहे हैं. One is because of this a identifier over here. One is because of this value over here, and the third thing is this n over here. Let's go back to our file and let's see कि ये तीन variables थे क्या. So in our input there is a sorted array a. So we should have an array declared, और उसका नाम होना चाहिए a. Of n elements, so the number of elements of the array are n. So हम यहाँ पे हमारी example में suppose करेंगे कि एक array है जिसका नाम capital A है और उसका size is supposedly 16. और फिर मैं आपको बताऊंगा कि हमारा binary search जो है वो कैसे काम कर रहा है उस 16 size की array पे. So without further delay, let's go back to our Visual Studio and let's first of all declare an array of size 16 and let's put 16 values in it as well. Of course, we just decided that the value of n is 16. So let's declare an integer n over here and let's make it equal to 16. अगर आप अपनी arrays को non-dynamically इस तरह declare करते हैं, तो you have to add a word constant over here as well. We are going to declare an array. So let's say this is our array. We need to have 16 values in it. In 16 values की जो index numbering है, वो कर लेते हैं जल्दी से. Let's put certain values in it as well. तो हमें ये पता है कि आप index number 7 के ऊपर जो value पड़ी हुई है that is 70. If you are talking about index number let's say 3, तो index number 3 पे जो value पड़ी हुई है that is 30. Of course index number 0 के ऊपर value 0 रखवाने की बजाय मैंने वहां पे एक negative value रखवा ली है which is -3. Going back to my Visual Studio, the first value is -3. Then we have got rest of the values. What is left is our this variable value. We still don't know what this value is representing. Let's go back to our file again and see ke what is this value and the value to be searched. So this value is that value that we would be searching from our array. Hum assume kar lete hain ke jo value hum search kar rahe hain yahan pe wo sabse pehli value hai, and according to our unconscious mind the very first value should be searched first of all. Linear search हमें ये कहता है कि values linearly search होंगी, तो आपकी जो सबसे पहली value है that is searched first of all, that is -3 in our case. Code के ऊपर वापस चलते हैं और code में जाके अब हमारा final जो variable है उसको declare करते हैं which is value, and let's put a value equal to -3 over here.
ऑल्सो जस्ट टू मेक श्योर दैट यू हैव ऑलरेडी रेड व्हाट इज रिटन इन द फाइल, हमें यहाँ पे जो रिटर्न होगा दैट इज नॉट द वैल्यू, हमें उस वैल्यू का इंडेक्स रिटर्न होगा. तो वी डू एक्सपेक्ट अगर हमारा ये कोड रन करेगा तो हमें जो वैल्यू यहाँ से रिटर्न होके मिलेगी दैट वुड नॉट बी माइनस थ्री, दैट वुड बी जीरो, बिकॉज द वैल्यू माइनस थ्री इज प्लेस्ड एट इंडेक्स नंबर जीरो. कंट्रोल F5 करके इसको चलाते हैं. आई होप दैट इट वर्क्स फाइन, अदरवाइज वील हैव टू सी व्हाट द एरर इन आर प्रोग्राम इज. फॉर्चुनेटली वी डू गेट दिस आंसर जीरो, बट आप यहाँ पे ये देख रहे होंगे कि आंसर जीरो हमें बार बार सी आउट होके मिल रहा है. द रीजन फॉर दैट इज के हमने एक लूप के अंदर ये वैल्यू जीरो जो है वो बार बार आउटपुट कराई है एंड वी आर एक्चुअली स्टक इन दिस पर्टिकुलर लूप. सो वी नीड टू डू वन मोर चेंज ओवर हेयर एंड द फाइनल चेंज वुड बी के एज सून एज यू हैव सर्च्ड अ वैल्यू लेट्स एड अ ब्रेक ओवर हेयर सो दैट यू गेट दिस डिस्प्ले ओनली वंस वेन एवर द वैल्यू हैज बीन फाउंड. प्रोग्राम को अगर अब हम चलाएं तो आप ये देखेंगे कि हमें यहां पे आउटपुट मिलेगी जीरो एंड जीरो इज द इंडेक्स वेयर दिस वैल्यू माइनस थ्री वॉज प्लेस्ड. लेट्स ट्राई टू डू इट फॉर अनदर वैल्यू एज वेल. सो लेट्स से हम यहां पे सर्च करना चाह रहे हैं वैल्यू 60. सो अकॉर्डिंग टू द वे दैट वी हैव प्लेस्ड आवर वैल्यू वी ऑलरेडी नो कि वैल्यू 60 हमारी पड़ी होगी इंडेक्स नंबर 6 पे. वी जस्ट नीड टू मेक श्योर दैट द आउटपुट इन आवर केस इज 6. तो हम यहां पे वैल्यू जो सर्च कर रहे हैं दैट इज 60. लेट्स रन आवर प्रोग्राम एंड यू वुड सी दैट द आउटपुट दैट वी गेट ओवर हियर इज 6. वी नो दैट बाइनरी सर्च इज वर्किंग फाइन, बट राइट नाउ वी डोंट नो हाउ एग्जैक्टली इज दिस एल्गोरिदम वर्किंग. लेट्स ड्राई रन दिस कोड. सो लेट्स स्टार्ट फ्रॉम ईच लाइन और हर लाइन पे जो वेरिएबल्स रिक्वायर्ड है उसको हम यहाँ पे आपके साथ जो है वो शो भी करवा लेते हैं. इनिशियली वी हैव गॉट अ कॉन्स्टेंट वेरिएबल 16. वी हैव ऑलरेडी शोन यू व्हाट द अरे लुक्स लाइक. नाउ वी हैव गॉट अ वैल्यू 60 अगेंस्ट दिस. सिंस दिस इज अ वेरिएबल हम यहाँ पे एक वेरिएबल डिक्लेयर करते हैं जिसका नाम रखते हैं वैल्यू. वी वोंट बी सर्चिंग अ वैल्यू 60, वी वुड बी सर्चिंग अ वैल्यू माइनस 3 बिकॉज दिस वैल्यू माइनस 3 इज प्लेस्ड एट इंडेक्स नंबर 0. जस्ट टू मेक श्योर दैट यू नो दैट अगेंस्ट दिस कोड द आउटपुट शुड बी 0. हम एक दफा इस प्रोग्राम को दोबारा रन कर लेते हैं. वैल्यू माइनस 3 के अगेंस्ट इंडेक्स आउटपुट 0 आनी चाहिए. इन नेक्स्ट लाइन यानी कि लाइन नंबर 9 में वी हैव डिक्लेयर टू वेरिएबल्स लो एंड इन दिस वेरिएबल लो यू हैव गॉट अ वैल्यू इक्वल टू 0. सो वी हैव गॉट दिस वेरिएबल हाई एंड हाई इनिशियली स्टार्ट फ्रॉम द वैल्यू n माइनस 1. सो इन आर केस दिस वैल्यू वुड स्टार्ट फ्रॉम अ वैल्यू 15. इन लाइन नंबर 10 वी हैव गॉट दिस वेरिएबल मिड, द वैल्यू ऑफ मिड इज 0. अब हमने इस प्रोग्राम को ड्राई रन करना है और हमने ये देखना है, ये काउंट करना है कि कितनी iterations के अंदर यहाँ पे आपने वैल्यू को सर्च किया है. When you will come to line number 11, आपके पास यहाँ पे एक लूप है और लूप चल रहा है इफ द वैल्यू ऑफ लो इज लेस देन और इक्वल टू हाई. सो what इज द वैल्यू ऑफ लो राइट नाउ 0. What इज द वैल्यू ऑफ हाई 15. इज 0 लेस देन और इक्वल टू 15? यस इट इज. तो आर लूप वुड वर्क एंड इन द वेरी फर्स्ट लाइन यू हैव रिटन मिड इज इक्वल टू लो प्लस हाई डिवाइडेड बाई 2. हम यहाँ पे अब मिड को चेंज करेंगे 0 प्लस 15 डिवाइडेड बाई 2. 0 प्लस 15 इज 15 एंड 15 डिवाइडेड बाई 2 इज 7.5. बट सिंस वी आर वर्किंग विद इंटीजर डिविजन्स तो हमारे पास यहाँ पे जो आंसर आएगा दैट वुड बी 7. इन लाइन नंबर 14 वी आर चेकिंग इफ द वैल्यू ऑफ ए ऑफ मिड इक्वल्स टू वैल्यू. सो दिस इज द वेरी फर्स्ट वैल्यू विच गेट सर्च्ड ओवर हियर. सो हमारा ये जो बाइनरी सर्च है ये सबसे पहले मिड से स्टार्ट करता है और ये देखता है कि वैल्यू जो आपकी है वो मिड पे पड़ी हुई है या नहीं. इज 70 इक्वल टू माइनस 3? सो द आंसर इज नो, इट्स नॉट इक्वल टू माइनस 3. आपका ये इफ नहीं चलेगा एंड यू वुड कम टू योर एल्स एंड इन योर एल्स यू आर चेकिंग टू थिंग्स. आपकी वैल्यू सॉर्टेड ऑर्डर में. अब आप ये चेक करेंगे कि जो वैल्यू आप सर्च कर रहे हैं वो आपकी करंट वैल्यू यानी कि मिडल की वैल्यू उससे बड़ी है या छोटी है. अगर तो वैल्यू बड़ी है तो देर इज नो पॉइंट इन सर्चिंग द वैल्यूज एट द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ योर अरे. अगर आपकी वैल्यू जो है जो 70 वैल्यू है उससे बड़ी है तो ऑफकोर्स वो वैल्यू जो है वो राइट साइड के ऊपर पड़ी होगी. तो लेफ्ट साइड के ऊपर तकरीबन आधी वैल्यूज जो है मिडल से उनको आप सर्च ही नहीं करेंगे. बट इन आर केस दैट्स नॉट द केस. हमारी जो वैल्यू हम सर्च कर रहे हैं दैट इज नॉट ग्रेटर देन द वैल्यू विच इज प्रेजेंट एट द मिड. द वैल्यू इज माइनस 3 विच इज लेस देन 70.
सो हम यहां पे चेक करेंगे कि क्या ए ऑफ मिड हमारे पास 70 है, इज दैट लेस देन वैल्यू? वेल नो इट्स नॉट, एल्स केस में हम हाई को कर देंगे मिड माइनस 1 6। दिस मींस कि आपने ये डिटरमिन कर ली है कि आपकी वैल्यू जो है, जो आप सर्च कर रहे हैं, दैट इज स्मॉलर देन द करंट मिडल की वैल्यू, तो आप अब लेफ्ट हैंड साइड के ऊपर वैल्यू को सर्च करेंगे और राइट हैंड साइड ऑफ द अरे के ऊपर वैल्यू को सर्च ही नहीं करेंगे। ये आपको कैसे पता चल रहा है? ये आपको पता चल रहा है अकॉर्डिंग टू दीज टू वेरिएबल्स ओवर हियर, विच इज लो, विच टेल्स यू कि आपने अरे के अंदर सर्चिंग कहां से स्टार्ट करनी है, एंड हाई विच टेल्स यू कि आपने वैल्यूज कहां तक सर्च करनी है। सो राइट नाउ आपको 0 से 6 तक वैल्यूज नजर आ रही हैं, विच मींस कि अब आप अपनी नेक्स्ट आइटरेशन के अंदर जो वैल्यूज हैं वो सिर्फ और सिर्फ 0 से 6 के दरमियान सर्च करेंगे और 7 के राइट साइड के ऊपर जितनी भी वैल्यूज है उनको सर्च करने की जरूरत नहीं है। इन आवर नेक्स्ट आइटरेशन वी वुड नाउ अगेन सी वेदर द वैल्यू ऑफ लो इज लेस देन और इक्वल टू हाई। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ लो राइट नाउ? इट्स 0। इज 0 लेस देन और इक्वल टू 6? यस इट इज। अब हम सर्च करेंगे एक वैल्यू जो कि हमारी 0 से 6 वाली अरे के मिड के ऊपर पड़ी हुई है, एंड फॉर दैट वी विल हैव टू चेंज द वैल्यू ऑफ मिड। हाउ इज दैट डन? दैट इज डन थ्रू लाइन नंबर 13, जहां पे आपने लिखा हुआ है मिड इज इक्वल टू लो प्लस हाई डिवाइडेड बाई 2, विच मीन्स दैट मिड बिकम्स इक्वल टू 0 प्लस 6 विच इज 6 डिवाइडेड बाई 2 एंड द वैल्यू ऑफ मिड बिकम्स 3। अब हम ये चेक कर रहे हैं कि क्या ए ऑफ मिड इक्वल टू वैल्यू है। ए ऑफ 3 इज अ वैल्यू 30। हम ये चेक करें कि क्या 30 इक्वल टू माइनस 3 है। द आंसर इज नो। एल्स इफ में आप जाएंगे और चेक करेंगे कि क्या ए ऑफ मिड लेस देन वैल्यू है। सो इज 30 लेस देन माइनस 3? नो इट्स नॉट। तो आप हाई की वैल्यू कर देंगे मिड माइनस 1, विच मीन्स कि हाई की वैल्यू हो जाएगी 2। इन रिटर्न व्हाट दिस मीन्स इज कि अब आपकी सर्चिंग जो है वो इंडेक्स 0, 1, 2 के ऊपर सिर्फ होगी। इज लो लेस देन और इक्वल टू हाई राइट नाउ? वेल यस इट इज। द वैल्यू ऑफ लो इज 0 एंड द वैल्यू ऑफ हाई इज 2। द लूप वुड वर्क अगेन और मिड की वैल्यू हो जाएगी लो प्लस हाई डिवाइडेड बाई 2, मिड की वैल्यू हो जाएगी 1। इज ए ऑफ मिड इक्वल टू वैल्यू? नो इट्स नॉट। एल्स केस में आएगा ये और चेक किया जाएगा कि क्या ए ऑफ मिड लेस देन वैल्यू है। इज 10 लेस देन माइनस 3? नो इट्स नॉट। तो हाई की वैल्यू हो जाएगी मिड माइनस 1 1 माइनस 1, विच मीन्स कि हाई की वैल्यू अब आपको यहां पे नजर आएगी 0। हमारी आखिरी आइटरेशन चलेगी और चेक किया जाएगा कि क्या लो लेस देन और इक्वल टू हाई है। सो क्या 0 लेस देन और इक्वल टू 0 है? वेल यस इट इज। 0 इज लेस देन और इक्वल टू 0। इन दिस स्टेप यू हैव टू मेक श्योर दैट द मिड इज इक्वल टू लो प्लस हाई डिवाइडेड बाई 2। इट इज 0 प्लस 0 डिवाइडेड बाई 2 विच इज 0। तो अब आप यहां पे आए और मिड की वैल्यू कर दें 0। अब आप लाइन नंबर 14 पे आए और चेक करें कि क्या ए ऑफ मिड इक्वल टू वैल्यू है। सो व्हाट इज ए ऑफ मिड ओवर हियर? ए ऑफ मिड इज ए ऑफ 0। क्या -3 इक्वल टू -3 है? यस इट इज। तो यू वुड सी एन आउटपुट ऑफ मिड ओवर हियर एंड इन मिड यू सी दैट द वैल्यू राइट नाउ इज प्लेस्ड एज 0 एंड द आउटपुट इन लाइन नंबर 16 दैट यू गेट इज ऑल्सो 0। इफ आई रन द कोड तो यू वुड सी कि आपको यहां पे जो आउटपुट मिलेगी वो मिलेगी 0। सो व्हाई इज दिस एल्गोरिदम इंपॉर्टेंट? वेल दिस एल्गोरिदम इज इंपॉर्टेंट क्योंकि मैंने जो आपके साथ एक वैल्यू सर्च की है, दिस इज द वर्स्ट केस ऑफ सर्चिंग एनी वैल्यू इन दिस पर्टिकुलर एल्गोरिदम। द मैक्सिमम नंबर ऑफ आइट्रेशंस दैट यू वुड रिक्वायर इज 4। 4 से ज्यादा आइट्रेशंस आपको 16 वैल्यूज के केस में कभी भी रिक्वायर्ड नहीं होंगी। सो मैंने यहां पे जो एरो हेड्स एड किए हैं दे आर ओनली 4 इन नंबर, विच मीन्स दैट वी सर्च दिस वैल्यू इन 4 आइट्रेशंस। नाउ वी वॉन्ट टू फर्स्ट ऑफ ऑल सी कि ये 4 और 16 का आपस में एक रिलेशनशिप क्या है, कि यहां पे ये वैल्यू जो टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज 16 है उसका ये 4 के साथ व्हाट इज द रिलेशनशिप? वेल द रिलेशनशिप इज वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड। लॉग टू द बेस 2 ऑफ 16 इज एक्चुअली इक्वल टू 4। इमेजिन करें आपके पास ये वैल्यू 16 है, आप इसको 2 की पावर में लिखते हैं तो 2 की पावर के अंदर आपके पास जो वैल्यू आ रही है यहां पे वो आ रही है 2 टू द पावर 4। अब आपने ये डिटरमिन करना है कि log टू द बेस 2 ऑफ 2 टू द पावर 4 जो है वो किसके इक्वल है। ये log टू द बेस 2 इस 2 की पावर के साथ कैंसिल हो जाएगा एंड द आंसर दैट यू गेट इन दिस केस इज 4।
सो इफ यू हैव अंडरस्टूड दिस, मुझे ये बताइए कि लॉग टू द बेस 2 ऑफ 1024 कितना होगा? दिस इज हाउ यू वुड डू. लेट्स इमेजिन दैट यू हैव गॉट दिस वैल्यू 1024. आप इसको लिखेंगे 2 की पावर में और ये आएगा 2 टू द पावर 10. लॉग टू द बेस 2 ऑफ 1024 इज नाउ इक्वल टू 10 अकॉर्डिंग टू माई कैलकुलेशन दैट आई डिड प्रीवियस. वाई इज दिस कैलकुलेशन सो इंपॉर्टेंट? वेल, ये कैलकुलेशन इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि वैल्यू 16 के लिए द नंबर ऑफ आइट्रेशंस जो हमें रिक्वायर्ड थी वो थी सिर्फ और सिर्फ 4. नंबर ऑफ वैल्यूज लेफ्ट साइड पे पड़ी हुई हैं और नंबर ऑफ आइट्रेशंस अगर राइट साइड के ऊपर पड़ी हुई हैं तो दिस इज हाउ योर एल्गोरिदम लुक्स लाइक. अभी हमने कैलकुलेट किया कि अगर हमारे पास नंबर ऑफ वैल्यूज 1024 है तो नंबर ऑफ आइट्रेशंस जो हमें रिक्वायर्ड है वो है सिर्फ और सिर्फ 10. हम नंबर ऑफ वैल्यूज को डबल कर रहे हैं तो हमारे पास वैल्यूज जो अब पड़ी हुई है यहां पे वो है 2048. तो आपके ख्याल में वैल्यूज को डबल करते हुए नंबर ऑफ आइट्रेशन सर्चिंग की कितनी बढ़ेगी? सिर्फ और सिर्फ 1. उसकी वजह ये है कि लॉग टू द बेस 2 ऑफ 2048 इज एक्चुअली इक्विवेलेंट टू 2 टू द पावर 11 के हिसाब से 11. सो आप ये देखेंगे कि ये एल्गोरिदम इतना पावरफुल है कि वैल्यूज डबल करने से सिर्फ और सिर्फ 1 आइट्रेशन बढ़ती है. वैल्यूज हम 16 से डबल कर लेते यानी कि अगर हम अरे का साइज 32 कर देते तो नंबर ऑफ आइट्रेशंस अकॉर्डिंग टू 2 की पावर सिर्फ और सिर्फ 1 बढ़नी थी और हमारे पास जो वैल्यू आनी थी यहां पे दैट वुड हैव बीन 5. आप ये देखेंगे कि अगर हमारे पास कोई एल्गोरिदम इस तरह चल रहा हो जिसके अंदर आपके पास कोई लेट से डेटा स्टोर्ड हो और वो डेटा जो है वो आधे आधे में डिवाइड हो रहा हो आइदर एट द लेफ्ट साइड और एट द राइट साइड, ऐसे एल्गोरिदम्स का जो बिग ओ होता है दैट इज ऑलवेज लॉग टू द बेस 2 ऑफ एन. वेल, दिस इज इंपॉर्टेंट कि आगे जाके हम बिग ओ नोटेशन पढ़ना चाहेंगे और बिग ओ नोटेशन के अंदर हम मजीद बात करेंगे कि एल्गोरिदम्स जिसके अंदर लूप्स हो, अगर वो लूप्स जो है वो कुछ इस तरह चल रहे हैं कि आपकी वैल्यूज हाफ हाफ में डिवाइड होके आ रही है तो उस केस में मैं आपको ये कहूंगा कि यहां पे आपकी जो नंबर ऑफ आइट्रेशंस है दे आर वर्किंग इन द फॉर्म ऑफ लॉग टू द बेस 2 ऑफ एन.